मैं होल्डर लगाने का तरीका बताऊंगा। ये होल्डर दो तरीके के आते हैं इसमें, एक ये आता है और एक इस तरीके का, लेकिन हम ये लगाएंगे। ये थोड़ा अच्छा होल्डर है और सस्ता भी है। दोस्तों ये नट लूज हो रहा है, पहले इसको टाइट कर लेंगे। इधर भी एक सेफ नट है, इधर भी, तो पहले इसको टाइट कर लेंगे। तारों को थोड़ा आगे पीछे ज्वाइंट करेंगे ताकि हमारी टेप हट भी जाए तो आपस में ये मिले ना। इसको टेप कर देंगे अच्छी तरह। दोस्तों इसके अंदर एक ये चूड़ी होती है इसके अंदर भी, और ये एक पाइप है पतला, इस पर टाइट हो जाता है। इस तरीके से आप इसको वायर को फाइनल बराबर करके नीचे से खींच के और ये आप टाइट करते हैं इसको। इसको घुमाएंगे इस तरीके से हाथ से, तो ये टाइट होता रहेगा। ये हो गया हमारा लेंथ तैयार, होल्डर लग चुका है इसमें। अब हम इसको कैप रखेंगे। अभी चेक नट होता है होल्डर के अंदर, ये चूड़ी होती है ये अब हमने
लैंप तैयार हो चुका है हमारा। अब हम इसके अंदर बल्ब लगा के ट्राई करते हैं। देखें दोस्तों, लैंप हमारा तैयार हो चुका है। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल को लाइक करें, शेयर करें।